السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. كتاب الطهارة باب المياه. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: في البحر هو الطهور ماؤه والحل ميتته، أخرجه الأربعة وابن أبي شيبة واللفظ له، وصححه ابن خزيمة والترمذي، ورواه مالك والشافعي وأحمد. بلوغ المرام کی یہ پہلی حدیث ہے جو آج پڑھی جا رہی ہے. بلوغ المرام من ادلۃ الاحکام، اس کتاب کا آغاز یعنی شروعات کتاب الطہارہ سے ہوتی ہے، اور کتاب الطہارہ کی شروعات باب المیاں یعنی پانی کے مسائل سے متعلق ہوتی ہے. کیونکہ جب آدمی ناپاک ہو جاتا ہے تو اسے غسل کی اور طہارت کی ضرورت پڑتی ہے، اور نماز ادا کرنا ہو تو اسے وضو کی ضرورت پڑتی ہے. تو اسلام میں طہارت کی بڑی اہمیت ہے، یہ بہت اہم عنوان ہے، اس لیے اس کو پہلے نمبر پر محدثین اپنی کتابوں میں ذکر کرتے ہیں. حدیث کے جو راوی ہیں مشہور صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. مختصر طور پر ان کی زندگی کے بارے میں جان لیتے ہیں. یہ وہ صحابی ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، جو یمن کے تھے، یمن ہی میں اسلام قبول کیے، سن 7 ہجری میں مدینہ تشریف لائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صرف انہیں 3 سال سے کچھ زائد عرصہ گزارنے کا موقع ملا. نبی کی صحبت میں اس قلیل مدت میں بہت کچھ سیکھا، بہت کچھ حاصل کیا. علی الاطلاق تمام صحابہ اکرام میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سب سے زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو بیان کیا ہے. ان کی مرویات کی جو تعداد ہے، علماء نے بتایا ہے تقریباً 5384 حدیثوں کی انہوں نے بیان کیا ہے. ابو ہریرہ یہ کنیت ہے، ان کا اصل نام عبداللہ یا عبد الرحمن تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد یہ مدینہ میں رہے، مدینہ کے مفتی رہے، محدث رہے، بڑے عالم رہے. سن 59 ہجری میں مدینہ ہی کے اندر ان کی وفات ہوئی، اور بقی نامی قبرستان میں ان کو دفن کیا گیا. یہ رہا مختصر معلومات ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی متعلق، جو کہ حدیث کے راوی ہیں. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم: فی البحر والطہور ماؤہ والحل میتتہ، قال یقول قولا، قال میں نے کہا، قال عربی لفظ ہے بڑی قاف سے، قال میں نے کہا. بحر کے معنی
समुंदर, फी के माने में। هو الطهور ماؤه والحل ميتته، طهور تا کے فتحہ کے ساتھ، طهور پاک، पाक करने वाला। तहूर के माने पाक करने वाला। माउन के माने पानी। माउहू माउन के माने पानी। हु के माने उसका। माउन माने पानी, हु माने उसका। والحل ميتته، حل حل माने हलाल, حل के माने हलाल। मैता मैततुह मैता माने मुर्दार, हु माने उसका। ये अल्फाज माना हो गया हदीस का। अब हदीस का तर्जमा देखिए। सैयदना अबू हुरैरा رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فی البحر، سمندر کے پانی کے سلسلے میں، فی البحر سمندر کے بارے میں، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمندر کے بارے میں فرمایا۔ اصل میں یہ روایت یہاں پر بہت مختصر ہے، جو روایت ابھی یہاں پڑھی گئی ہے یہ روایت بہت مختصر ہے۔ اصل روایت یہ ہے، ایک صحابی ہے جن کا نام عبداللہ المدلجی ہے، عبداللہ المدلجی، انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تھا کہ ہم سمندری سفر کرتے ہیں، شکار کرتے ہیں اور پانی پینے کے لیے لے جاتے ہیں، تو ہم پینے والا پانی پینے کے لیے استعمال کرتے ہیں، سوال یہ کہ کیا ہم نماز ادا کرنے کے لیے سمندر کے پانی سے وضو کر لیں، اس سلسلے میں کیا مسئلہ ہے، کیا کہتے ہیں، کیا ہم سمندر کے پانی سے وضو کریں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب کے اندر فرمایا تھا، یہ جواب دیا تھا، هو الطهور ماؤه والحل ميتته، یہ پوری روایت ہوئی۔ یہاں پر جو بلوغ المرام آپ کتاب پڑھ رہے ہیں، یہاں پہ روایت مختصر ہے کہ آپ نے سمندر کے بارے میں فرمایا، یعنی سمندر کے پانی کے بارے میں فرمایا، هو الطهور ماؤه والحل ميتته، تو بات واضح نہیں ہوگی جب اس روایت کو شامل کر لیں گے جو سنن ترمذی وغیرہ کے اندر مروی ہے، کہ صحابی رسول نے سوال کیا کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم سمندر کے پانی سے وضو کر سکتے ہیں؟ تب آپ نے جواب دیا، هو الطهور ماؤه والحل ميتته۔ یہاں پہ کتاب میں دیکھیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا سمندر کے پانی کے سلسلے میں، فی البحری سمندر کے بارے میں، یعنی سمندر کے پانی کے بارے میں، هو الطهور وہ پانی پاک کرنے والا ہے، هو الطهور وہ پاک کرنے والا ہے، ماؤه اس کا پانی یعنی سمندر کا پانی پاک کرنے والا ہے، هو الطهور سمندر کا پانی یعنی اس کا پانی سمندر کا پانی پاک کرنے والا ہے، یعنی اس سے وضو غسل جائز ہے، وضو اور غسل کر سکتے ہیں۔ والحل ميتته، مزید یہ کہ اس کے مردار بھی حلال ہے، والحل اور حلال ہے، ميتته اس کا مردار یعنی مری ہوئی چیز۔ دیکھیں سوال کیا کیا گیا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ سمندر کے پانی سے کیا ہم وضو کر سکتے ہیں؟ جواب کیا ہوگا؟ ہاں کر سکتے ہیں۔ آپ نے ہی جواب دیا کہ سمندر کا پانی پاک ہے، بات کافی ہے، جواب کافی ہے۔ سوال کرنے والے نے سوال کیا، اس کو سمجھ میں آ گئی، بات سمجھ میں آ گئی،
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर एक बात इजाफा के साथ बताई, एक बात मजीद बतलाई कि वल हिल्लु मैततु, ये सवाल में नहीं पूछा गया था, सवाल इतना ही था पानी के सिलसिले में, और आपने जवाब पानी के बारे में भी दिया और मजीद पानी के अंदर जो चीज़ है उसके मुतालिक भी वजाहत फरमा दी कि वल हिल्लु मैततु, उसका मुर्दार भी हलाल है, उसका मुर्दार भी हलाल है। पानी के अंदर जो मखलूक है, पानी के अंदर जो मछलियां हैं, पानी के अंदर जो जानवर हैं, वो अगर मर जाएं अपनी फितरी मौत, तबई मौत मर जाएं, जिंदा है तो भी खा सकते हैं, वो भी हलाल है, अगर वो मर जाएं तो भी खा सकते हैं। जैसे मछली है, मछली समंदर में मर गई, पानी में मर गई, खा सकते हैं उसे। यही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि वल हिल्लु मैततु, कि उसका मुर्दार हलाल है, जायज़ है, यानी खा सकते हैं। तर्जमा फिर से देखें, अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिल बहर वत्तहूर माउहु वल हिल्लु मैततु वत्तहूर माउहु वल हिल्लु मैततु। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, वो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समंदर के बारे में फरमाया, हुवा तहूरु माउहु, उसका पानी पाक करने वाला है, उसका पानी पाक है, पाक करने वाला है, यानी उससे गंदगी साफ कर सकते हैं, समंदर के पानी से नहा सकते हैं, समंदर के पानी से वजू कर सकते हैं। वल हिल्लु मैततु, और समंदर का जो मुर्दार है वो भी हलाल है, वल हिल्लु मैततु, उसका मुर्दार भी हलाल है। अखरजहुल अरबातु, अखरजहुल अरबातु, इसको चार लोगों ने बयान किया, अरबी में अरबा कहते हैं चार, अखरजहुल अरबातु, इसको चारों ने बयान किया है, यानी चार लोगों से कौन मुराद है? इमाम तिरमिज़ी, इमाम अबू दाऊद, इमाम इब्न माजा, इमाम नसही, इन चार लोगों को अइम्मा अरबा कहा जाता है। लोग क्या कहा जाता है? अइम्मा अरबा। एक अइम्मा अरबा होते हैं जो इमाम अबू हनीफा, इमाम शाफी, इमाम मालिक, इमाम अहमद बिन हम्बल, इमाम मालिक, ये मुराद होते हैं। कुतुब हदीस में, हदीस की किताबों में जहाँ अइम्मतुल अरबा का लफ्ज़ आएगा, किताब में, फिक में नहीं, तो उससे मुराद इमाम तिरमिज़ी, इमाम अबू दाऊद, इमाम नसई, इमाम इब्न माजा, ये मुराद होते हैं। अखरजहुल अरबातु, इसको चारों अइमा ने बयान किया है, यानी इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह ने, इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने, इमाम नसई रहमतुल्लाह अलैह ने, इमाम इब्न माजा रहमहुल्लाह ने, वबनु अबी शैबा, इमाम इब्न अबी शैबा ने भी इस हदीस को ज़िक्र किया है। इब्न शैबा की किताब क्या है? मुसन्नफ़, मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा, तो ये उसके अंदर भी रिवायत है। वल्लफ़ लहू, और अल्फाज भी उन्हीं के हैं। किन के हैं? मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा के हैं। वसहहु इब्न खुज़ैमा, इमाम इब्न खुज़ैमा ने इस हदीस को सही करार दिया है। इमाम इब्न खुज़ैमा, जिनकी किताब सही इब्न खुज़ैमा है, इस हदीस को उन्होंने सही करार दिया, रिवायत क्या है? सही है, यानी ज़ईफ़ नहीं है, सही रवायत है। व तिरमिज़ी, इमाम तिरमिज़ी ने भी इस हदीस को सही करार दिया है। इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह भी हदीस पर हुक्म लगाते हैं, उन्होंने भी इस हदीस को सही करार दिया है। हमारे मुआसिर उलमा में अहले इल्म ने भी इस रवायत को सही करार दिया, यानी रवायत क्या है? सही है। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने भी इस रवायत को सही करार दिया है, रवायत सही है। इस हदीस से जो सबसे अहम बात मालूम होती है वो ये कि समंदर का पानी जो होता है ये हलाल है, ये पानी पाक है, समंदर का पानी पाक है, इससे नहा सकते हैं, इससे वजू कर सकते हैं, अपनी ज़रूरत की चीज़ों में इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये पानी जो है खारा है, समंदर का पानी ये खारा होता है, तो पीना जिस्म के लिए नुकसानदेह होगा, अलबत्ता इसके लिए बड़ी मशीन के ज़रिए से फ़िल्टर करना पड़ेगा। जैसे ममलका में देखें, सऊदी अरब वगैरह में, कि बड़ी बड़ी मशीनें लगी हुई फ़िल्टर की, तो समंदर के पानी को साफ़ करते हैं, फ़िल्टर करते हैं,
और फिर उसको पीने के और नहाने के काबिल भी बनाते हैं। तो समंदर का पानी अगर पीने के लायक है तो पी सकते हैं, वरना समंदर का जो पानी खारा होगा वो जिस्म के लिए नुकसानदेह, क्योंकि वो नमकीन पानी होता है। तो हदीस से जो बातें मालूम हुई, लिखे नंबर एक, सवाल करना चाहिए। नंबर एक, सवाल करना चाहिए। ये कैसे बात मालूम हुई कि हदीस जो यहाँ पे आई है वो एक सवाल के जवाब में है। उस सहाबी ने पूछा कि क्या हम समंदर के पानी से वजू करें, ये सवाल था। इसका मतलब क्या निकलता कि हमें भी अच्छे सवाल करना चाहिए, अपने उलमा के राबते में रहना चाहिए, जो कुरान और हदीस के माहिर और जानकार हैं उनसे दीन सीखना चाहिए, दीन के मसाइल को जानना चाहिए, सवाल करना चाहिए। तो पहली बात ये मालूम हुई कि सवाल करना चाहिए। दूसरी बात ये मालूम हुई कि मुफ्ती को साइल के सवाल के मुताबिक जवाब देने के साथ साथ मजीद रहनुमाई करना चाहिए, इजाफी बातें भी बतलानी चाहिए। यानी सवाल ये हुआ है लेकिन उसको ज़रूरत पड़ सकती है मुस्तकबिल में उसी मसले में, तो उसे मजीद और वजाहत करना चाहिए। उसकी मिसाल आप यूँ समझिए, अल्लाह के नबी ने सवाल का जवाब तो दे दिया कि उसका पानी पाक है, जवाब काफ़ी है, लेकिन आपने एक चीज़ का इजाफा किया, उसके बारे में नहीं पूछा गया, फिर भी आपने जवाब ज़्यादा दिया। तो क्यों ज़्यादा दिया? क्योंकि सामने वाले को मुस्तकबिल करीब में बहुत जल्द ज़रूरत पड़ेगी। यानी आज भी पानी के बारे में पूछ रहा है, दो रोज़ के बाद आएगा तो पूछेगा पानी के अंदर जो मखलूक है, मछलियाँ हैं, जानवर हैं, उसके बारे में क्या हुक्म है। तो इससे ये नुक्ता मालूम होता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साइल के सवाल का जवाब तो देते थे, मज़ीद उसके अंदर इजाफी मालूमात भी नोट करते थे, बयान करते थे। तो उलमा को चाहिए, मुफ्तियान को चाहिए, जवाब देने वालों को चाहिए कि वो साइल के सवाल का जवाब देने के साथ साथ मज़ीद रहनुमाई करनी चाहिए, मज़ीद मालूमात फराहम करनी चाहिए। तीसरी बात ये मालूम हुई, वो चीज़ जो पानी में रहती है, वो चीज़ जो पानी में मुस्तकिल तौर पर रहती है, यानी उसका ठिकाना पानी है, समंदर है, उसका खाना हलाल और जायज़ है, उसका खाना हलाल और जायज़ है। यानी समंदर के अंदर जो जानवर है, जो चीज़ें हैं, उसका खाना हलाल है, मछली है, केकड़ा है या झींगा है, उसके अलावा और भी मखलूक हैं, तो जो समंदर के अंदर पाई जाने वाली मखलूक हैं उन सबों का खाना हलाल है। अगर वो मर जाए तो मुर्दार होने की सूरत में भी उसका खाना जायज़ होगा। जैसे मछली है, मर गई है, हम उसको खा सकते हैं, मछली मर गई है उसे हम खा सकते हैं। इस हदीस के पेश नज़र आम तौर पर एक सवाल बार बार आता है, वो ये कि समंदर के अंदर कुछ मखलूक ऐसी हैं जो इंतहाई अजीब व गरीब हैं, जैसे खिंजीर की शक्ल में या कुत्ते की शक्ल में कुछ जानवर पाए जाते हैं, तो क्या उसको भी खा सकते हैं? इमाम अहमद, इमाम मालिक, इमाम शाफ़ई, जमहूर उलमा की राय यही है कि वो जिस शक्ल में भी हो, जो भी जानवर हो, उन सबों का खाना जायज़ होगा, चाहे वो खिंजीर हो या कुत्ता हो, सब उसको खा सकते हैं, क्योंकि साफ हदीस मौजूद है कि समंदर का मुर्दार भी हलाल है, खा सकते हैं।
लेकिन अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने इसको मछली पर महमूल किया है कि नहीं, सिर्फ और सिर्फ मछली हलाल होगी, बकिया और दूसरी चीज़ें जो दूसरी शक्ल सूरत की पाई जाती हैं वो हलाल नहीं होंगी। अलमुहिम खुलासे कलाम ये है, वो जानवर जो हमारे लिए मुफीद हैं, खाने से उस पर साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, नुकसान नहीं होगा, तो खा सकते हैं, उसको खा सकते हैं। एक होता है हलाल और एक होता है हमारा इख्तियार। कोई ज़रूरी नहीं कि जो चीज़ हलाल हो उसको हम खाएं ही, ये हमारे लिए ज़रूरी है, इस्लाम ने इसको मुकल्लफ नहीं बनाया है। हमारी तबीयत जमती है, हमारा मिजाज कहता है, पसंद करता है, तो हम खाएंगे, और अगर मिजाज और तबीयत नहीं जमती है उसको छोड़ दिया जाएगा। कोई ज़रूरी नहीं कि हर वो चीज़ जो हलाल हो उसे खाना ज़रूरी हो, इस्लाम ने मुकल्लफ नहीं बनाया है कि खाओ। हाँ, इजाज़त है कि खा सकते हैं, पसंद नहीं है छोड़ दें, कोई हरज नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हम सबको इल्म नाफ़िया अता फ़रमाए, अमल सालेह की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। व सल्लल्लाहु अला नबी मुहम्मद वाला आलिही व सहबिही। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।